आज बहुत ही दिनों के बाद मैं जा रही हूँ अपने गांव वाड़ी को। वीडियो में आज बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। बहुत दिनों से बाहर नहीं जा पा रही थी तो कोई भी व्लॉग नहीं उतार पाई। आई एम सॉरी गाइस, लेकिन अब उतारूंगी। पहले मैं अपनी लॉलीपॉप पूरी करती हूँ। ये जॉली रैंजर लॉलीपॉप है, उसमें सबसे पहले तो है ब्लूबेरी यम, फिर स्ट्रॉबेरी और लास्ट में मैंगो। चलो दोस्तों, हम लोग जा रहे हैं अपने बैठक कार से। It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go on. मेरी छोटी बहन है आदित्य, और वहाँ देखिए वो फुवाने, उसमें हम लोग जा रहे हैं और मैं फिर से जा रही हूँ। पक्की पसंद देखिए गाइस।
गाइस देखिए इतना बड़ा मैंगो ट्री है। मुझे नहीं पता ये कौन सा ट्री है, लेकिन ये जो आपको दिख रहा है ना, लग रहा दिख रहा है, ये ट्री है ना, वो है मैंगो ट्री। फिर वो भी मैंगो ट्री है, फिर वो भी मैंगो ट्री है, फिर इधर भी मैंगो ट्री है। मैं आपको ले चलती हूँ। ये मैंगो ट्री, इसमें मैंगो तो हम देखते हैं। आपको दिख रही है गाइस कहीं मैंगो? नहीं दिख रही है? दिख रही है आपको कहीं पर? ये तो सही बात है, यहाँ मैंगो नहीं है अभी। हाँ, क्योंकि वो अलग मौसम में होती हैं। वाह, पतंगा गाइस जो देखिए उड़ रहा है। हमारे खेतों के पास खोल